नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंकिता पाल। ब्रीडिंग की शुरुआत करते हैं। श्री मुक्तसर साहिब के नजदीकी गांव भुलर के पास से गुजरती राजस्थान फीडर नहर में शख्स ने अपने सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची। आपको बता दें, पुलिस शख्स और बच्चों की तलाश में भी जुटी हुई है। आपको बता दें कि बच्चों के साथ नहर में एक शख्स जो है वो कूद गया है। पूरा मामला श्री मुक्तसर का है, जहां पर तीन बच्चों समेत एक युवक ने छलांग लगाई है। आपको बता दें कि सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस शख्स और बच्चों की तलाश में लगातार जुटी हुई है। तो वहीं अमृतसर में विदेश से लौटे शख्स पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। आपको बता दें कि परेशान पति ने पुलिस प्रशासन से शिकायत दर्ज करवाई है। आपको बता दें कि पीड़ित पति का कहना है कि मेरी पत्नी ने मेरे बच्चों को गलत संगत में धकेल दिया है। साथ ही कहा कि मेरे फर्जी हस्ताक्षर से मेरी पत्नी और लड़के द्वारा मेरे बैंक से पैसे निकाले गए हैं, जिसका विरोध करने पर मेरी पत्नी और मेरे लड़कों ने मुझे इतनी बुरी तरह से पीट पीटा कि मुझे अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। मेरे अस्पताल में रहने के बाद में मेरी पत्नी और मेरे लड़कों ने पुलिस की मौजूदगी में मेरा सामान चुरा लिया। पुलिस घटना जो है वो पूरी घटना मेरे पास मौजूद सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। आपको बता दें कि 25 साल बाद विदेश से लौटा था शख्स और पत्नी के खिलाफ एक शिकायत भी दर्ज करवाई है। साथ ही उन्होंने कहा कि पत्नी ने बेटे को एक गंदे काम में धकेल दिया है, जिसको लेकर लगातार शख्स पर जो मुसीबतों का पहाड़ है वो टूट चुका है। क्योंकि 25 साल बाद विदेश से लौटा था शख्स, जिसके बाद में पत्नी ने बेटों के साथ मिलकर चोरी भी की और साथ ही पूरा जो शख्स है उसके साथ मारपीट भी की गई। शख्स पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਇੱਕ ਕੰਪਲੇਂਟ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਈ ਹੈ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ। ਉਹਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੀ ਪਤਨੀ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਾਰਾ ਬਿਹੇਵ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਇਸ ਕੰਪਲੇਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਲਗਾਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਬਾਕੀ ਮੈਂਬਰਾਂ ਤੋਂ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸੱਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ, ਬਾਕੀ ਮੈਡੀਕਲ ਇਹਦਾ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏਗਾ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਅਸਲੀਅਤ ਕੱਢ ਕੇ ਅਤੇ ਬਣਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਉਹ ਅਮਲ 'ਚ ਲਿਆਂਦੀ ਜਾਏਗੀ। ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਵਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਚੋਂ ਜਾਲੀ ਸਾਈਨ ਕਰਕੇ ਚੈੱਕ ਲਾ ਕੇ ਪੈਸੇ ਕਢਵਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਇਸ ਬਾਬਤ ਵਿੱਚ ਬੈਂਕ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮਲ ਪੜਤਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਬੈਂਕ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬੈਂਕ ਦੇ ਰਿਕਾਰਡ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏਗਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਗਨੇਚਰ ਹੈ। ਪਿੰਡ ਮੱਧ ਦੇ ਵਾਸੀ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਾਨਾ ਵਿਚਰਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਲੋਕ ਭਲਾਈ ਸੰਸਥਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਜਿਸ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ 7/11/2023 ਨੂੰ ਪੈਟਰੋਲਿੰਗ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਾਲਟੀ ਰਈਆ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ 'ਚ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਨੇ ਘਰ ਚੋਰੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਕੁਛ 6-7 ਲੱਖ ਦਾ ਲੋਸ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 6 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕੀਤੀ, ਉਹ 'ਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਜ਼ੇਰੇ ਇਲਾਜ ਸਿਵਲ ਹੋਸਪਿਟਲ ਵੀ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਆ ਵੀ ਫਰਜ਼ੀ ਦਸਤਖਤ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ 'ਚੋਂ ਪੈਸੇ ਵੀ ਕਢਵਾਏ। ਇਹ ਤਿੰਨਾਂ ਮਸਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਸੰਸਥਾ ਦਾ ਵਫਦ SSP ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦਿਹਾਤੀ ਸਰਦਾਰ ਸਤਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਤਿੰਦਰ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ DSP ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਨੂੰ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟਰ ਅਪੁਆਇੰਟ ਕੀਤਾ ਵਾ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਬਤੌਰ ਐਪਲੀਕੈਂਟ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅੱਜ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਸੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੀ ਆ ਔਰ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜੋ ਵੀ ਕੰਟੈਂਟ ਆ ਅਸੀਂ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਬਹੁਤ ਉਹਦੇ ਗਲਤ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਵੀ ਰਹੇ ਆ, ਠੀਕ ਆ। ਮੁੰਡਾ ਮੇਰਾ ਖੁਸਰਾ ਬਣਾਤਾ ਇਹਨੇ, ਇੱਕ ਨਸ਼ੇੜੀ ਬਣਾਤਾ ਵਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ 13 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਇਆ ਵਾਂ। ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਰੋਕਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕਰਦੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਘਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਆ। ਮੈਂ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ 25-30 ਸਾਲ ਲਾ ਕੇ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਜੋ ਵੀ ਮੈਂ ਪੈਸਾ ਧੇਲਾ ਸੀ ਸਾਰਾ ਇਹਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਪਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ। ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, ਮਾਰਕੁੱਟ ਕਰਦੇ, ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਇਹ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਹਮਲੇ ਕਰ ਚੁੱਕੇ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਹਿਣ ਸ਼ਕਤੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਜੋ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਘਰਦਿਆਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਫੜਿਆ ਸੀ ਰੰਗੇ ਹੱਥੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਕੇ ਰੱਖਿਆ। ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਆ, ਖੁਸਰੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਰੋਕਦਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਵੱਡਾ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਖੁਸਰਾ ਬਣਿਆ? ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਇਹਨੇ ਬਣਾਤਾ ਵਾ, ਖੁਸਰਾ ਬਣਾਤਾ ਇਹਨੇ ਬਣਾਇਆ ਇਹ। ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਸ਼ੇੜੀ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਘਰ ਤੋਂ ਕੱਢ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀ।
तो वहीं डॉक्टर अभिषेक शर्मा ने आईएफएस ने क्षेत्रीय पासपोर्ट कार्यालय अमृतसर का कार्यभार संभाला है। आपको बता दें कि क्षेत्र में पासपोर्ट सेवाओं की दक्षता और प्रभावशीलता में सुधार के लिए बदलाव लागू करना शुरू कर दिया गया है। वहीं लंदन, पेरिस और साथ ही इस्लामाबाद में भारतीय विदेश मंत्रालय में सेवा दे चुके अभिषेक शर्मा की मुख्य प्राथमिकताओं में से एक पासपोर्ट आवेदनों की पेंडेंसी को भी कम करना और पूरी प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करना और इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पहले से मौजूद 75 ऑनलाइन पूछताछ नियुक्तियों के अलावा उन्होंने आवेदकों के सामने आने वाली समस्याओं के समाधान के लिए सभी कार्य दिवसों पर पासपोर्ट कार्यालय अमृतसर में वॉक इन नियुक्तियां शुरू की हैं और इससे आवेदनों को भी पूर्व अपॉइंटमेंट की आवश्यकता के बिना सभी 5 कार्य दिवसों पर सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक अपने पासपोर्ट संबंधी प्रश्नों को व्यक्तिगत रूप से हल करने की अनुमति मिलेगी। आने के बाद जो मेरा सबसे पहला प्रायोरिटी रहेगा वो ये रहेगा कि यहाँ पे जो अपॉइंटमेंट साइकिल है उसे कम किया जाए। अभी यहाँ पे 2 महीने के बाद अपॉइंटमेंट मिल रहा है, तो मेरे कार्यकाल में मेरा कोशिश रहेगा कि मैं उसे 15 दिन के करीब लेके आ जाऊँ, जल्दी 6 महीने के अंदर। और उसके अलावा यहाँ पे जो PCC का साइकिल चल रहा है वो 2 महीने से भी ज़्यादा का टाइम लग रहा है, उसको मैं कोशिश कर रहा हूँ कि 2 महीने के अंदर, 1 हफ्ते के अंदर अगर मैं ला सकता हूँ किसी भी तरह से, तो उसके लिए बेसिकली बीते दिनों पूर्व वित्त मंत्री मनप्रीत सिंह बादल के करीबी और भटिंडा नगर निगम की मेयर रमन गोयल के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पास करने में कामयाब रही कांग्रेस के लिए अब नई चुनौती बनती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि पूर्व वित्त मंत्री मनप्रीत सिंह बादल के करीबी मेयर रमन गोयल के खिलाफ अविश्वास के मत में कामयाब रहने के बाद कांग्रेसियों द्वारा जहां आज लड्डू बांटे गए, तो वहीं मीडिया से बातचीत करते हुए कांग्रेस के जिला प्रधान राजन गर्ग ने कहा कि मेयर का चयन करना उनके लिए कोई चुनौती नहीं, परंतु इस बारे फैसला पार्टी हाईकमान द्वारा किया जाना है। जब उन्हें पूछा गया कि कुछ काउंसलर द्वारा गुप्त तौर पर बैठकें शुरू कर दी गई हैं, तो उन्होंने गोलमोल जवाब देते हुए कहा कि यहां पर हर एक ही काउंसलर मेयर है और मेयर बनाने के समय अकेले अकेले काउंसलर के साथ बैठक की जाएगी। कोई चुनौती नहीं, कांग्रेस पार्टी सोच वधिया रखती है, सारे काउंसलर्स नाल रह करके 1-to-1 मिलके साडी पार्टी के प्रधान सर अमरिंदर सिंह राजा वड़ेंगा उन्होंने निजी तौर पर उन्होंने नाल मैं कल्ले कल्ले काउंसल नूं मनाऊंगा, उन्हां दी कल्ले कल्ले दी राय पुछी जाऊगी, उस तों बाद असीं मेयर दा चयन करांगे। हर बंदा जो पार्टी च कम करदा उहदा राइट है मंग रखण दा ते इच्छा रखण दा, अगर करते तो कोई माड़ी गल नहीं, उनका तो राइट है, करना चाहिए। मैं तो कहना 26 करनी चाहिए, 29 करनी चाहिए है, जिदा मंग है मंगे, आपका राइट रखे, पार्टी की डिसिप्लिन सोचते नहीं तेरा काम करन ते काम कर दे, जिन्होंने पार्टी के प्रधान या पार्टी चाहूगी बन जाएगा। जिन्हें भी आगू साहबान अहुदेदार साहबान पहुंचे हो सारे इस सभा शुरू कर पिंडा बता देखू कि सुना सकते हैं ये सारिया गल् सुना सियासी लीडर ने। तो वहीं अध्यापकों द्वारा जिला संगरूर में पंजाब के सीएम भगवंत मान के घर के बाहर धरना दिया जा रहा है। आपको बता दें कि इसमें अध्यापकों ने पुलिस से हाथ मिला लिया है और इस दौरान उन्होंने कई लोगों की पगड़ियां भी खींच ली। मीडिया से बात करते हुए कच्चे अध्यापकों ने अपना गुस्सा जाहिर करते हुए कहा कि जिस तरह से पंजाब सरकार लोगों के सामने अपनी जीत हासिल करना चाहती है, बड़े बड़े विज्ञापन देकर कहा गया है कि उन्होंने बेईमान कर्मचारियों को पक्का कर दिया है और दूसरों को नौकरी दे दी है, तो ये सरासर झूठ है। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अभी तक ना तो कोई पक्का किया गया है और ना ही कोई भी अतिरिक्त सुविधा भी दी गई है, जिसके चलते उनका एक सदस्य पिछले कुछ समय से टंकी पर चढ़कर विरोध प्रदर्शन कर रहा है और वे जिस बात का विरोध करते हैं उनके साथ में बुरा व्यवहार किया जाता है। उन्होंने कहा कि अगर सरकार उनके साथ में बैठकर हमारी बात नहीं मानेगी, नहीं तो विश्वास में भविष्य में शिक्षक अपना विरोध प्रदर्शन और तेज करेंगे। साडा जिहड़ा है रोस प्रदर्शन करना साडा शौक नहीं हैगा जी, असी मजबूरी बस आने जदों भी आने, क्योंकि सानू भी छुट्टियां पै रही ने। साडा साथी इंद्रजीत सिंह मानसा
खुराना पिंड की टैंकी तो 5 महीने तो उपर तो बैठा गा, ना प्रशासन के अधिकारी ने ना सरकार ने किसी ने कोई सार नहीं ली हैगी। सानू जिहड़ा हैगा इन्होंने एक पक्का शब्द देता, साडियां आईडिया च रेगुलर लिखा होने लग गया, पर रेगुलर वाला सानू कोई लाभ नहीं दिता हैगा। सर मैं कहना चाहनी कि सत्ता तो आने तो पहला सरकार ने एक झूठा लारा लाया, ये असी सारे जथेबंदियां च इकट्ठे हुए हैं जो बेरोजगार ने, अज अपने जिहड़ा भरा इंद्रजीत उत्थे बैठा टैंकी ते 5 महीने उन्होंने हो चुके हैं, कच्चे मुलाजमान नाल बड़ा धोखा किया गया, इन्हों कहता भी थोड़ा सारा कुछ मिलेगा, इन्होंने फ्लैक्स लगाते बोर्ड लगाते हर थान बोलते हैं, पर इन्हों ने बेचारा ने किन्ना धक्का किया गया, जिन्हें आडर कैटागरी आए थे आडर बेनीफिट दे के इन्हों की एक कच्चे मुलाजमान की जथेबंदी भी तोड़न की कोशिश की गई। असल सरकार कुछ भी देना नहीं चाहती, ड्रामे कर रही है, सिर्फ बयानबाजी कर रही है। पंजाब के कच्चे अध्यापक जेकर पक्के किए होंगे तो अज इतने कच्चे अध्यापकों आके मुख्यमंत्री की कोठी अगे अपना रोस प्रदर्शन न करना पैंता, टैंकी ते ना साढ़े साथी इंद्रजीत नूं बैठना पैंता, सिर्फ सियासी ड्रामेबाजी की जा रही है, मीडिया राही प्रचार किया जा रहा है, बार बार कच्चियां गल्लां नूं पक्के करन दी कोशिश की जा रही है। कोई भी अध्यापक जे पक्का किया हुंदा तां जे अध्यापक इत्थे ना हुंदे, सिर्फ बयानबाजी की ऐलान किए है, कोई भी उन्होंने पक्के अध्यापकों वाले जिहड़ा वित्तीय लाभ नहीं दिते जा रहे, किसी तरह के लाभ नहीं दिते जा रहे, तो अज जदों पंजाब के कच्चे अध्यापक अपन मंगा लेके पहुंचे हैं तो उन्होंने उल्टा जबर टाया जा रहा, साडे साथियों दीआं पग्गां लाईआं गईआं ने, साडीआं भैणां दे नाल धक्का मुक्की की गई है। आपको बता दें कि अमृतसर पुलिस को एक बड़ी कामयाबी मिली है, हाल ही में एक दुकानदार से हुई 1 लाख रुपए की लूट की गुत्थी सुलझा ली गई है। पुलिस अधिकारी ने बताया कि 4 आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है और 1 आरोपी की गिरफ्तारी अभी बाकी है। और साथ ही आपको बता दें कि घटना में प्रयुक्त अवैध पिस्तौल और एक साथ ही एक स्कूटी एक बाइक लूटी गई रकम बरामद की गई है। आगे कहा कि पुलिस अधिकारियों ने बताया कि आरोपी संदीप कुमार के खिलाफ कई मामले भी दर्ज हैं। अमृतसर पुलिस कमिश्नर नौनिहाल सिंह के निर्देश पर अराजक तत्वों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए थाना सी डिवीजन की पुलिस ने हाल ही में बताया कि 7:15 उन्होंने दशमेश नगर के सामने अपना मनी ट्रांसफर बुक मार्ट ट्रांसफर कर लिया है। मनी ट्रांसफर बुक मार्ट नाम की दुकान सी साढ़े 697 रोड से सी डिवीजन के एक हल्का थाने के पैदा सीगा, तो शाम को वापस घर जा रहे थे, तो इन्हों 1 लाख रुपए की लूट जी इन्होंने तो की गई थी, पैपा की लूट की हुई थी इन्होंने ये टोटल 4 अक्यूज उस वीडियो के दिखाई देते थे, तो जिन्हों में असं 3 जोड़े पहला ऑलरेडी अरेस्ट कर चुके थे। आपको बता दें कि समराला के गांव कोटला बद्दी के आंगनवाड़ी केंद्र द्वारा गर्भवती महिलाओं और 5 साल से कम उम्र के बच्चों को दिए जाने वाले पोस्ट फूड की एक्सपायरी डेट का वीडियो वायरल होने के बाद में सुपरवाइजर कमलजीत कौर एक्सपायर हुए सामान को लेने के लिए आंगनवाड़ी केंद्र पर पहुंचे तो ग्रामीणों ने उन्हें रोक लिया। आपको बता दें कि जब ग्रामीणों से पूछा गया कि उन्होंने बताया कि 2 दिन पहले गांव में गर्भवती महिलाओं और साथ ही बच्चों को ये पेस्ट फूड दिया गया था और जिन महिलाओं और बच्चों को ये सामान दिया गया था वो भी अपना सामान लेकर मौके पर पहुंचे। मौके पर सुपरवाइजर कमलजीत कौर ने कहा कि पूरे मामले की जांच कराई जाएगी, आरोपियों को बख्शा नहीं जाएगा। आंगनवाड़ी वर्करा वालों एक्सपायरी जिहड़ा समान है वह दिता जा रहा वा गर्भवती महिलावां ते 6 साल तो घट बच्चों नूं, उसे तहत असीं इत्थे पहुंचे कोटला शमशपुर पड़ी ते असीं गलबात करदे आं इत्थे पिंड वासियां नाल भी ते जो इत्थे आंगनवाड़ी अफसर आए ने उहनां नाल भी। कदों तो पहला भी मिले था, पहला थोड़ा ठीक था।
जनाब साढ़े मान योग सीएम श्री भगवंत मान जी ते साढ़े हलका च अज एमएलए जगदार सिंह दयालपुरा दे निर्देशों अनुसार जे कोई भी बंदा गलती करदा उहनूं बख्शिया नहीं जाऊगा। सो इस दे देखदे होए मतलब कि एक ग्राम सभा जिहड़ी ग्राम पंचायत हैगी आ कोटलाभड़ी जी उन्होंने एक मैसेज लाया ब्लाक प्रधान जी साढ़े इंद्रजीत जी नूं भी कि जिहड़ा एक्सपायर माल आ उह लोकां नूं वंडिया जा रहा है। सो इन्हां इह बाहर सीगे इन्हां ने मेरी ड्यूटी ला ली कहिंदे वी इत्थे जा के तुसीं देखो वी इह माल एक्सपायर हैगा। सो मैं जदों आ के देखिया बड़ी क्वांटिटी दे विच जिहड़ा हैगा सीगा उह माल एक्सपायर होया सीगा। सानूं वैसे तां मैं इत्थे कम वी करवा रहा सी जिहड़ा कली वगैरा करवाउणी है ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਥੈਲੇ ਪਾਏ ਦੇਖੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇਖੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੇਟ ਐਕਸਪਾਇਰੀ ਸੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਪੰਚ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜੋ ਬਲਾਕ ਇੰਚਾਰਜ ਹੈ ਆਪ ਵਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਵੀ ਬਾਈ ਆਹ ਐਕਸਪਾਇਰੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅੱਗੇ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਲਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਜੋ ਵੀ ਆ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਣੇ ਲੈਬ ਹੋਇਆ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਲਾਭਪਾਤਰੀ ਤਾਂ ਘੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਅਤੇ ਸਮਾਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਹ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਗਈ। ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੰਡਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਵੰਡਿਆ ਹੈਗਾ। ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਡਮ ਕਹਿ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ 5 ਦਿਨ ਹੋਏ ਹੈਗੇ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ। ਐਕਸਪਾਇਰੀ ਡੇਟ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਐਕਸਪਾਇਰੀ ਡੇਟ ਵਾਲਾ ਵੰਡੋ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਵੀ ਸਮਾਨ ਉਪਰ ਦੇ ਉਪਰ ਆਈ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਓਹਦੇ ਕਰਕੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਟੂ ਆਉਂਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਨ ਦਿੱਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਹੁਣ ਆਇਆ ਸਮਾਨ ਇਹ। ਸਾਡੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਘਰੇ ਨੀ ਸੀਗੀ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਬਾਅਦ ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਕਟ ਖੁੱਲਾ ਮੈਂ ਦੇਖੇ ਉਦੋਂ ਡੇਟ ਦੇਖੀ ਇਹਦੀ ਵੀ ਡੇਟ ਲੰਘੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਆਂਗਣਵਾੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੈ ਸਮਾਨ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਖਰਾਬ ਸਮਾਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਸਹੀ ਆ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਇਆ ਹੈ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਆਂਗਣਵਾੜੀ ਵਰਕਰਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਇੱਥੇ ਆਂਗਣਵਾੜੀ ਵਰਕਰਾਂ ਦੇ ਅਫਸਰ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਅਣਗਹਿਲੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਅਣਗਹਿਲੀ ਆ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਅਣਗਹਿਲੀ ਨੂੰ ਮੰਨ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਲਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਕੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਰਮਿੰਦਰ ਵਰਮਾ, ਵਰਲਡ ਪੰਜਾਬੀ ਟੀਵੀ ਦੀ ਸਮਰਾਲਾ ਤੋਂ। समराला माचीवाड़ा की ओर से आ रहे स्क्रैप से भरा ट्रक सिविल अस्पताल समराला के सामने भयानक सड़क हादसे का शिकार हो गया। हादसा इतना भयानक था कि ट्रक हाई वोल्टेज बिजली के खंभों को उखाड़ते हुए दुकान में घुस गया। आपको बता दें कि ट्रक ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई। हादसे के तुरंत बाद समराला पुलिस मौके पर पहुंची, जेसीबी से शव को ट्रक से निकालने की कोशिश की लेकिन ट्रक में फंसा शव नहीं निकाला जा सका। इस घटना के संबंध में समराला थाने के एएसआई पवनजीत ने बताया कि हादसा सुबह करीब 3 बजे हुआ, जिसमें ट्रक ड्राइवर राणा जो कि धालीवाल से स्क्रैप लेकर आ रहा था। ਭਾਈ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਵਜੇ ਘਟਨਾ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ 3:45 ਲੰਘਿਆ ਇੱਥੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਸਵੇਰ ਕੰਮ ਵਾਲੇ, ਜਦੋਂ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੋਲ 2-4 ਬੰਦੇ ਹੀ ਖੜੇ ਸੀਗੇ ਜਦੋਂ ਆਏ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਬੜਾ ਤਾਜ਼ਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਐਕਸੀਡੈਂਟ। ਕੁਛ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਜਾਣੇ ਸੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ? ਵੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਸੀਗੇ, ਖੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਡਿਊਟੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ। ਹੁਣ ਕਿ 3 ਵਜੇ ਘਟਨਾ ਆਈ ਹੈ, ਕਿੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਗੱਡੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ? ਅਤੇ ਗੱਡੀ ਆ ਸੀ ਆਪਣੇ ਮਾਛੀ ਬੜੇ ਕੰਨੀਆਂ, ਪਰ ਉਹ ਲੱਗਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਨੀਂਦ ਇਹਨੂੰ ਕਾਫੀ ਚੜ੍ਹੀ ਹੋ ਗਈ, ਉਸ ਕਰਕੇ ਗੱਡੀ ਲੱਗੀ ਆ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਮੂਹਰੇ ਕੋਈ ਉਡੀਕਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਇਹਦੇ। ਇਹ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਇਹਨਾਂ ਕਰਕੇ 3 AM ਤੇ ਹੋਇਆ ਐਕਸੀਡੈਂਟ। ਗੱਡੀ ਇਹ ਧਾਰੀਵਾਲ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਤੋਂ ਸਕਰੈਪ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਵਿੱਚ ਲੋਹਾ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਹਸਪਤਾਲ ਸਮਰਾਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਲਕੁਲ, ਉੱਥੇ ਜਾਂਦਾ ਡਰਾਈਵਰ ਦੀ ਨੀਂਦ ਨੂੰ ਆ ਗਈ ਅਤੇ ਗੱਡੀ ਖੰਭੇ 'ਚ ਵੱਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਬਿਜਲੀ ਖੰਭੇ 'ਚ ਖੰਭਾ ਪੜਤਾ ਅਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਉੱਪਰ ਹਾਈ ਵੋਲਟੇਜ ਤਾਰਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸੀ, ਤਾਰਾਂ ਵੀ ਲੱਗੀਆਂ ਸੀ, ਸਕਰੈਪ ਤਾਂ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਮੁੜ ਕੇ ਗੱਡੀ ਫਿਰ ਦੁਕਾਨ 'ਚ ਮਤਲਬ ਪੜ ਗਈ। तो वहीं बटाला में एक ऐसा गांव भी है जो अपनी सुंदरता के लिए काफी प्रसिद्ध है, क्योंकि यहां पर एक एनआरआई युवक की तरफ से
यहां पर गांव सुंदर बनाया गया क्योंकि उसने अपना घर नहीं बनाया और ये गांव सुंदर बनाया। इस गांव का नाम मूल्यवाल है और यहां पर लोग अपने फोटो और वीडियो बनाने के लिए आते हैं। इतिहासक इमारतां भावें पंजाब दीआं होण जां इंडिया च होण तां उह आपां फलमाउंदे आं, अक्सर तुसीं वेखदे रहिंदे हो, तां धन्नवाद वी तुहाडा। तां इहदों बिना जिन्नियां वी गड्डियां हुंदियां पुराणियां तों पुराणियां राजां महाराजां दीआं, इहदों बिना प्रोफेशनल काम जिहड़ा आपां करदे हां उह तां करदे हां, तुहानूं पता ही है। जिवें कोई तीर्थ नहीं जांदा हुंदा बंदा, उह हिसाब ते लिहाज आ वीरे नाल चंगी ते बई नवां नवां अपडेट करदा रहिंदा पिंड दे विकास दे लई, तां उह फिर देखण दे लई आईदा वी नवां की कीता, फिर नवी कोई राय भी दे जाए अगली वारी यार लाइब्रेरी कर भाई आ कर, तो वीरा फिर उवें ही करदा। असीं अपने काम जिहड़े ने उहनां नूं नज़रअंदाज करके साहब दे जिहड़े कम्मां नूं जिहड़ी ओह पहल दिंदे आ क्योंकि उहदे। सूबे में बिजली विभाग की ओर से आम लोगों और खासकर शहरी और ग्रामीण उपभोक्ताओं को आने वाले मुश्किलों को लेकर शिकायत निवारण कैंप का आयोजन किया गया। चेयरमैन रसवीर सिंह सुर की अध्यक्षता में कैंप का आयोजन किया गया जिसमें शहरी और ग्रामीण उपभोक्ताओं को आने वाले मुश्किलों का मौके पर ही निवारण किया गया। और इस दौरान चेयरमैन ने बताया कि बिजली विभाग की कारगुजारी को बेहतर करने के मकसद से जल्द ही विभाग में अन्य नई भर्तियां जो हैं वो शुरू की जाएंगी। कच्चे मुलाजिमों को पक्का करने की प्रक्रिया पहले से ही चल रही है। उन्होंने बताया कि इस तरह के कैंप लोगों को आने वाली मुश्किलों के दूर करने में सहायक हैं। ਕਪੂਰਥਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਸਾਰੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਅਹੁਦੇਦਾਰ, ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ, ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਵਲੰਟੀਅਰ, ਬਲਾਕ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਰੇ ਆਏ ਆ ਅਤੇ ਇਹ ਅੱਜ ਅਸ ਮਿਲੇ ਹਾਂ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਬਿਜਲੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਜਿਹੜੇ ਅਫਸਰ ਉਹ ਵੀ ਆਏ ਇੱਥੇ ਅਤੇ ਜੋ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਸੀ, ਜੋ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਅੱਜ ਹੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਜੀ। ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨੇ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰੱਸਟ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਚੇਅਰ ਬਰਾਬਰ ਹੋਏ ਨੇ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕਪੂਰਥਲਾ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਵੀ ਸਾਡੇ। मोगा के कोट ईसे खान में मामले बात को लेकर दो दुकानदारों के बीच में कहासुनी हो गई और देखते ही देखते ये तकरार मारपीट में बदल गई। आपको बता दें कि मारपीट में दोनों के कुछ चोटें भी आई हैं जिसके चलते उन्हें अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। उधर लड़ाई की पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई जिसका वीडियो अब वायरल भी हो रहा। आपको बता दें कि पुलिस मामला दर्ज कर आगामी कार्यवाही में जुट गई है। इन्होंने साढ़े बहुत ही नेड़े का परिवार है सरदार बिप्पल सिंह कंडा, इन्हों का उन्होंने अगे भी डिस्प्यूट चलता है महलेदारी के उत्ते। इन्होंने परसों उन्होंने घर दियां फोटो खिंचियां। मैनू सरदार बिप्पल सिंह का कल फोन आया कि तू इन्हों जाके पुछ कि इन्होंने साढ़े घर दियां फोटो क्यों खिंचियां। मेरी इन्हों की दुकान के बिल्कुल नाल दुकान है जी। किन्ना दी की कौन ने बंदे? अहमद कुमार राजू आशू जी, ये सराफ का कपड़े का कारोबार करते हैं। मेरी इन्हों की कंध ना कंध सांझी दुकान है जी। मेरा गुआढ़ी अरुण सिकरी साढ़े आगे गल पिया जी, राड़ा लैके चार पाँच नाल बंदे लै आया तो सानू मरन मरन धमकियां दतिया। उन्हें कहा भी तेरे मुंडे नू मैं मार देना, तेरे भरा दियां लत्तां तोड़ देनियां। असीं शरीफ बंदे हाँ, उहदा हर थां ते रौला हैगा, जिथे मर्जी वेख लो, ते साडी सुनवाई कीती जावे सानू डर लगता जी। ते हुण उह पहलां सानू कुट गए, बदमाश लिया के मगरों जाके आप ही जाके दाखिल हो गए। उन्हों का भी सुनियारे का बिजनेस जी, वह सारे नाल ही लड़ाई है जी। अज तो तीन महीने पहला भी SSP सर दरखास्त आई कि गालां कढ के आया। इदा ना कल लगभग कोई दोपहर का टाइम सीगा, एक साडा गुआंढी उहदा नाम हैगा अरुण सिकरी, वह साडी सोने वाली दुकान पर आया। मेरा भरा ते भतीजे दोवें बैठे से उस वेले, उन्होंने आके धमकियां देने लग गया जानों मारन दियाँ। तो मेरे भतीजे का फोन पिया सी, वो चक के उन्हें थले जमीन पर मारा जी फोन तोड़ता। रौला सुन के मैं परली दुकान तो ऐनू आया तो मैं उन्होंने कहा भी समझाने की कोशिश की भी तू की करता, जो कोई गलबात हैगी तो बह के कर ला, कि गल हैगी जी। वो अगो जी मैं बहुत गंदे गंदे गाला कढ़न लग गया, गाला कढ़द कढ़द तो
देखो उद मैं फिर रोकया माड़ा जहा तो मैं कहना मैं तेनों मार देना तेरे परिवार को मार देना तो सफाया फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही नमस्कार।